क्या आपने कभी सोचा है कंस्ट्रक्शन साइट पर ये हरे रंग का कपड़ा क्यों लगा होता है? दरअसल जब किसी कंस्ट्रक्शन साइट पर काम शुरू होता है तो वहाँ भारी मात्रा में धूल उड़ती रहती है, इसलिए आसपास के व्यक्तियों को धूल का सामना ना करना पड़े, इसलिए ज्यादातर बिल्डिंग्स को हरे रंग के कपड़े से ढक दिया जाता है। और बिल्डिंग्स को हरे रंग के कपड़े से इसलिए ढका जाता है क्योंकि हरा रंग कम लाइट में भी दिखाई देता है और इसे दूर से भी देखा जा सके, जिससे लोगों को पता चल जाता है कि यहाँ काम चल रहा है।